अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एवरीवन। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैर खैरियत से होंगे। तो आज इस वीडियो में हम आपको मुकम्मल प्लेट डालने का तरीका बताएंगे कि किस तरह प्लेट डाली जाती है। तो सबसे पहले हम प्लेट का नाप कर लेंगे कि कौन सा साइज़ आएगा इसमें। ये चौड़ाई भी कर लेंगे और लंबाई भी। तो उसके बाद हमारे पास प्लेट मौजूद है। तो जो दरमियान वाली जगह होती है उस पर हमने बैंड करना होता है, ये दरमियान वाली जगह। तो ये साइज़ देखकर हम इस पर निशान लगाएंगे और उसके बाद इसको बैंड करेंगे। तो इसके ऊपर निशान लगाते हैं हम कि कहाँ कहाँ इसका बैंड होगा। तो ये हमने दोनों निशान लगा लिए हैं। तो उसके बाद हम इसको पाइप बैंडर की मदद से इसको बैंड करेंगे प्लेट को। तो ये बिल्कुल आहिस्ता से इसको प्रेस करना है। तो ये है इसको बैंड करने का तरीका। जिस भाई को समझ ना आ रही वो पूछ सकता है कमेंट में। तो इस तरह दूसरी साइड से बैंड कर लेंगे। तो उसके बाद प्लेट फ्रीज़र में डालेंगे। तो प्लेट डालना, तो सबसे पहले इसके ऊपर लिपटे लगाएंगे हम।
तो ये हमारी प्लेट थोड़ी सी बड़ी है, तो इसको काट लेंगे हम। और दोबारा रिप्टो की मदद से हम इसको नीचे भी रिप्टे लगा देंगे। तो ये हमारी प्लेट लग चुकी है। तो इसके जो पीछे वाले 2 पाइप जा रहे हैं उनको हम छोटी प्लेट के साथ ज्वाइन करेंगे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसके पाइप कैसे ज्वाइन किए जाते हैं। तो जिस भाई को आज हमारी वीडियो अच्छी लगे वो हमारी वीडियो को शेयर कर दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। थैंक यू।